आज हम आपको दिखाएंगे जेकेसीबी जूनियर असिस्टेंट का लाइव टाइपिंग टेस्ट कैसे होता है, डेमो इसका हम दिखाएंगे। सबसे पहले इस तरह का आपका टाइपिंग मास्टर जो है ओपन करके दिया जाएगा उधर। उसके बाद आपको रोल नंबर एंटर करके जो है नेक्स्ट कर देना है। उसके बाद आपका टाइम जब आएगा तो पैराग्राफ इस तरह का ओपन हो जाएगा, साथ में आपका टाइमर जो है लगा होगा। जैसे आप जिसमें टाइपिंग जो है स्टार्ट करेंगे तो यहाँ से टाइमर भी आपका स्टार्ट हो जाएगा। आपको जो ऊपर पैराग्राफ दिया होगा उसी तरीके से आपको नीचे वही टाइप सेम टू सेम जो है एग्जैक्टली वही नीचे आपको टाइप करना होता है। तो 10 मिनट का जो है इसमें टाइम रहता है। 10 मिनट में आपकी जो है टाइपिंग जो है टेस्ट जो है लिया जाता है जेकेसीबी की तरफ से। इसमें आपको देखी जाती है 35 वर्ड्स पर मिनट जो है मिनिमम जो है क्वालिफाई करने के लिए रहते हैं, और 90% जो है एक्यूरेसी इसमें रहती है। इसी तरह आप जो है अपने घर पे जो है प्रैक्टिस कर सकते हैं और टाइपिंग स्पीड जो है बढ़ा सकते हैं और एक्यूरेसी भी अपनी ठीक कर सकते हैं। तो ये आप लाइव डेमो आप अपने स्क्रीन पे देख रहे हैं किस तरह से जो है मैं अपनी जो है टाइपिंग जो है टेस्ट लाइव डेमो आपको दिखा रहा हूँ। इसी तरह आपको भी जब एग्ज़ाम होता है तो इसी तरह का आपको पैराग्राफ जो है डिफरेंट पैराग्राफ्स आते हैं, तो इसी तरह का आपको पैराग्राफ आएगा। ऊपर पैराग्राफ दिया होगा, नीचे आपको इसी तरह से टाइप करना होता है। टोटल 10 मिनट का इसमें टाइम दिया होता है। तो कंप्लीट आपको इसी तरह से आपको टाइप करना है सेम टू सेम एग्जैक्टली जैसे ऊपर लिखा होगा। कोई वर्ड अगर कैपिटल में लिखा है तो वो कैपिटल में लिखना है, इन्वर्टेड कामाज में है तो इन्वर्टेड कामाज में एग्जैक्टली उसी तरह के लिखना है। अगर थोड़ी बहुत गलतियाँ होती भी हैं तो उससे कोई ज़्यादा जो है फ़र्क नहीं पड़ता है। तो जितनी आपकी एक्यूरेसी ठीक रहेगी उतनी आपकी स्पीड भी जो है ग्रॉस स्पीड और नेट स्पीड ठीक रहेगी। पूरे 10 मिनट का मैंने इस पे टाइपिंग टेस्ट दिया हुआ है। आप लास्ट पे चेक कर सकते हैं मेरी स्पीड कितनी आ रही है और एक्यूरेसी कितनी है और कहाँ पे कोई क्या गलती हुई है, कितने वर्ड्स मैंने गलत जो है टाइप किए हैं, पूरी डिटेल आपको इसमें मिल जाएगी। तो इसी तरह का तरीके से आप अपना जो है टाइपिंग टेस्ट दे सकते हैं। फ़िलहाल अपनी प्रैक्टिस जो है जारी रख सकते हैं। जूनियर असिस्टेंट का जो टाइपिंग टेस्ट का एग्ज़ाम होने वाला है फर्स्ट सेकंड वीक ऑफ जो है अप्रैल 2024 में इसका होने वाला है टाइपिंग टेस्ट। तो अपनी प्रैक्टिस जो है जारी रख सकते हैं और इसी तरह से आप जो है अपनी टाइपिंग टेस्ट जो है जेकेसीबी का दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर और कमेंट जरूर कर दें। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें और साथ में ही प्रेस करें बेल आइकन ताकि हर एक जॉब अपडेट्स आपको डेली मिलती रहे। बहुत बहुत धन्यवाद।